क्या आप जानते हैं चीखते ही लोग आपको ब्लेस यू क्यों कहते हैं? चलिए आज इस वीडियो में जानते हैं। जब आप चीखते हैं तो आपका दिल 1 मिलीसेकंड के लिए रुक जाता है, यानी कि आपका दिल पूरी तरह से नहीं रुकता है, लेकिन इसकी गति धीमी हो सकती है या धड़कन रुक सकती है। लेकिन इसमें चिंता की कोई बात नहीं है, ये कॉमन है ह्यूमंस के लिए। तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब टू आवर चैनल। धन्यवाद।